आपके दोस्त ने कभी ना कभी तो आपकी शर्ट पैंट या कहीं और पे पेन जरूर चलाया होगा। तो मम्मी की कुटाई से बचने के लिए आपके लिए लेके आया हूं एक जादुई लिक्विड। सबसे पहले एक सफेद रुमाल पे SNF लिख देते हैं लाल रंग से। ये मैंने बॉल पेन लिया है, ध्यान रखना। जेल पेन के बारे में बाद में बात करेंगे। अब इस SNF से लिखे हुए रुमाल को इस जादुई लिक्विड में डुबाएंगे। जादुई लिक्विड क्या है वीडियो के एंड में जरूर बताऊंगा। इतना बता देता हूं कि इस डिब्बी के अंदर है पोलर सब्सटेंस जिसकी प्रॉपर्टीज नॉन पोलर जैसी होती है और जिसकी वजह से इंक जो कि नॉन पोलर है उसको ये अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है, जैसे नमक पानी में घुल जाता है। अब डिब्बी के अंदर क्या हुआ ये तो दिखा नहीं होगा आपको, तो लाइव डेमो ले लो बाहर भी कैसे ये अपने अंदर इंक को डिसॉल्व कर रहा है। लेकिन ध्यान रहे जेल पेन की इंक को ये अपने अंदर डिसॉल्व नहीं करता है, तो जेल पेन के निशान ये नहीं हटाएगा। और अब बारी है जादू लिक्विड के नाम की और ये है एसीटोन। अब ये लिक्विड पेन के निशान तो हटा देता है लेकिन उसके दिए हुए घाव नहीं हटा पाएगा।